أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ولا تعتدوا إن الله يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموه وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين صدق الله العظيم. یہ سورہ بقر میں مضمون دہرایا جا رہا تھا اور یاد کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ اس میں آدھی صورت میں بنی اسرائیل پچھلی قومیں کفار و مشرکین کی برائیاں اور خرابیاں ذکر کی ہیں, اس کے بعد یہ احکام کی آیتیں شروع ہوتی ہیں. آیت البر کے بعد لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, جو ایک طرح سے نیکیاں ہیں مخصوص خاص خاص نیکیاں, ان کا ذکر کیا گیا ہے. پھر اس کے بعد یہ احکام شروع ہو جاتے ہیں. پہلے وراثت کا حکم ارشاد فرمایا, حکم دیا, پھر اس کے بعد جو ہے قصاص کا حکم دیا, پھر روزے کی بات آئی, پھر اس کے بعد جو ہے وہ اب جو ہے حج کی اور کیا نام قتال کی آیات جو ہے وہ آگے آ رہی ہیں, جن کا ذکر کیا جا رہا ہے. ایک کے بعد ایک جو ہے وہ آیتیں آ رہی ہیں. روزے کا ذکر کرنے کے بعد یہ کل بھی اس سلسلے میں ذکر کیا گیا تھا, اصل میں روزے کا مقصد اور روزہ رکھوانے کا مقصد ایک مہینے تک تقویٰ پیدا کرنا ہے. اس لیے یہ پہلے بھی کئی روز اس سلسلے میں سبق دہرایا جاتا رہا کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں قبولیت مقبولیت اور جنت میں جانے کی اللہ کی رضا حاصل کرنے کی جائے رضا جو ہے جنت, یعنی ایسی رضا جس کے بعد ناراضگی نہ ہو, اسی وقت حاصل ہوگی جب آدمی جنت میں داخل ہو جائے گا. اس لیے کہا ہے کہ انسان کی کامیابی اور ناکامی کا انحصار اس پر ہے, فمن زودی یعنی نار بہت خلل جنت فقط فاس. انسان کی کامیابی ناکامی یہاں نہیں ہے کہ اس دنیا میں وہ کیسے زندگی گزار رہا ہے. انسان کی کامیابی ناکامی کا معیار یہ ہے, اللہ جو کامیابی کو عطا فرمانے والے ہیں, کامیابی کو پیدا فرمانے والے ہیں, اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا معیار یہ قرار دیا ہے کہ فمن زودی یعنی نار بہت خلل جنت فقط فاس, جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں چلا گیا, تحقیق کے صرف کامیاب وہ ہے. اور جنت میں جانے کے لیے جو صلاحیت جو استعداد اور جو کوالیفیکیشن اور ڈگری چاہیے وہ ہے تقوی کی. اس لیے کہ جنت تقوی, غیر متقی کو جنت میں انٹری نہیں ملے گی کسی حال میں جب تک تقوی کی وہ نہ ہو جائے صلاحیت پیدا. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, اسے بنایا گیا ہے متقیوں کے لیے. غیر متقی کو وہاں پر جب تک تقوی کی صفت پیدا نہ ہو جائے اسے وہاں حاضری میسر نہیں ہوگی. ان المتقین فی مقام علیم, ان المتقین فی جنات معیون, ان المتقین جگہ جگہ ذکر کیا گیا کہ متقین جنت میں جائیں گے, متقین محترم جنتوں میں ہوں گے متقین. تو یہ تقوی کی صفت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کا ایک مہینہ گویا انسان کے ایمان کی اور باطن کی روح کی فٹنس کا اور جنرل اوور آل کا بنایا. اور اس کے لیے قرآن مجید جو ہدایت کا سلیبس, تقوی کا سلیبس ہے, جس پر عمل کر کے آدمی متقی بنے گا, اللہ کی ماننے والا بن جائے گا, اللہ کی ذات عالی سے تعلق کا پاس و لحاظ کرنے والا بن جائے گا, اللہ کی منع کی ہوئی چیزیں اللہ کی نافرمانی اور نامرضیات اور اللہ کی ناپسندیدہ چیزوں سے رکنے کا عادی ہو جائے گا. اس کو کہتے ہیں تقویٰ, کہ آدمی اس طرح زندگی گزارے کہ جس میں اور زندگی میں اور کردار میں کوئی گناہ کا کانٹا, کوئی نافرمانی کا کانٹا نہ لگے. تو اس کا قرآن مجید کی تلاوت, قرآن مجید پڑھنے کے ساتھ ساتھ قرآن اور وحی سے عالم علوی جو ہے سے اسے مناسبت پیدا ہو جائے, عالم ملکوت سے اسے مناسبت پیدا ہو جائے. یہ مہیمی اور یہ جانوروں کا جو جذبہ ہے, شہوات کی کثرت, بھوک کی کثرت, غصہ اور جو چیزیں عالم سفلی کی ہیں اور نفس کی جو وہ ہیں وہ مغلوب ہو جائیں, اس کے لیے روزہ رکھا گیا. روزے میں حلال چیزوں سے روک کر یہ کوشش کی گئی کہ اتنے دنوں تک کہ آدمی کو حرام چیزوں سے بچنا آ جائے. تو یہ مقصود تقویٰ ہے. اور اس تقوی کی سب سے اہم چیز جو بنیادی اور مرکزی چیز ہے وہ ہے مال, جو جن چیزوں سے میں نے کہا تھا کہ تقوی میں
और परहेजगारी में कुछ करने से ज़्यादा ये सलबी सिफत ज़्यादा है ईजाबी सिफत के मुकाबले में, यानी कुछ करने के मुकाबले में कुछ चीज़ों से रुकने की मशक कराई जाती है। जिन चीज़ों से मना किया गया है, जिन जो चीज़ें अल्लाह को नापसंद हैं, उनसे रुकने की मशक कराई जाती है ताकि रुकना आ जाए आदमी में, उन चीज़ों से सब्र व तहम्मुल करना आ जाए, उसके लिए रोज़ा रखा गया है। तो उन तमाम चीज़ों में जिन चीज़ों से रुकने को, जो जो इन्हसार है सारी गुनाहों से रुकने पर, वो है कि आदमी माल हराम से बच जाए। अगर वो हराम माल खा रहा है तो ऐसा हो नहीं सकता कि वो नेक काम करे। कुरान जितने जगह जगह ये बात कही है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो है वो एक माल हराम से, पर यहाँ तक कितनी सख्त वईदें अल्लाह के फरमान में भी, कुरान मजीद में जगह जगह उसकी वईदें भी हैं और अहदीस शरीफा में। दीन की तालीम का एक बड़ा हिस्सा इस पर जो है इनहसार करता है, और बहुत बड़ा हिस्सा इस पर है कि लोगों को हराम कमाई से बचाया जाए, हराम माल से बचाया जाए। इसलिए कि ये हराम माल की हैसियत और रिस्क की हैसियत, जिस माल को इस्तेमाल करता है इसको खैर कहा गया है यकीनन, और ये माल ऐसा है कि अगर ये हराम आ जाए तो आदमी की पूरी ज़िंदगी जो है कच्चा चौपट कर देता है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे तेल और डीजल और पेट्रोल, किसी इंजन में अगर गंदा पेट्रोल और बिगड़ ख़राब पेट्रोल अगर डल जाए तो इंजन को सीज़ कर देता है। इस तरह आदमी के बातिन को सीज़ कर देता है माल हराम। इसलिए इसमें वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, यहाँ पर ये रमज़ान की पूरे अहकाम ज़िक्र करने के बाद ये बात अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई है कि जो है तुम देखो अपने मालों को, अपने मालों का वला ताकुलू अमवालकुम, अपने मालों को बातिल तरीके पर मत खाओ, हराम तरीके। बातिल का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह इजाज़त नहीं दी है, इसलिए कि हलाल हराम का हक हुकूमत अल्लाह की चलती है, अलैहिस्सलाम बिहाकमिल हाकिमीन, तो अल्लाह को हक है कि किस चीज़ को जायज़, किस चीज़ को कानूनी, किस चीज़ को गैर कानूनी कहें, हुक्म अल्लाह का चलता है। तो हराम हलाल वो नहीं है जो हमारे रिवाज में हो, अगर इंसानों के ज़ाबते और कायदे के मुताबिक हलाल हराम का ज़ाबता बना दिया जाए तो किसी जगह किसी चीज़ को बुरा समझा जाता है, किसी जगह किसी चीज़ को अच्छा समझा जाता है। बाद ममालिक में जो है थाईलैंड वगैरह के बारे में आता है कि जिस फरोशी सबसे बड़ा वहाँ का जो है आमदनी का ज़रिया है मुल्क का सबसे बड़ा, अब वो उसे कुछ बुरा भी नहीं समझते। हालांकि अगर एक सलीमुलफितरत इंसान भी हो, वहाँ बेहिस हो गया आदमी होता है ना, बात गुनाह और गलती है, वैसे ये बात है कि इस्लाम दीन फितरत है, एक सलीमुलफितरत आदमी के लिए जो चीज़ें बुरी हैं वो इस्लाम ने बुरी बताई हैं, और इस्लाम जो चीज़ें अच्छी हैं वो अच्छी बताई हैं। लेकिन इंसान की फितरत का उसका मिजाज ये है कि किसी गंदे से गंदी चीज़ में अगर रहने लगे तो बेहिस ख़त्म हो जाती है उसकी तात हो जाए। जिस इलाके में हड्डी गोदाम वगैरह होते हैं जहाँ बदबू और ताफुन आती है, एक नए आदमी को वहाँ ले जाएंगे तो ये थोड़ी देर रहना मुश्किल हो जाएगा और बदली आने लगेगी। जो लोग वहाँ रहते हैं उनको उसकी बदबू का एहसास भी नहीं रहता, आदी हो जाते हैं वो उसमें। ऐसे गुनाहों की बदबू और ताफुन भी है, उसका भी कभी वो नहीं होता, एहसास नहीं होता। इसलिए अल्लाह ताला ने अपने ये बंदों पर नहीं रखा, हमारे ऊपर अज़राए रहमत और करम, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि हलाल हराम का दार मदार हमारे ऊपर नहीं रखा, बल्कि अपनी ज़ात से तय किया ये हलाल है ये हराम है। तो यहाँ पर क्या है, वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, अपने मालों को आपस में बातिल तरीके से मत खा लिया करो, वैसे यानी जब तक अल्लाह की तरफ से हलाल ना हो जाए। बहुत सी चीज़ें, जो चीज़ जिसकी तुम मिल्कियत, जो तुम्हारी मिल्कियत है और जिस चीज़ के इस्तेमाल करने का तुम्हें शरअन हक है, सिर्फ उसी तरह इस्तेमाल करो जिस तरह तुम्हें उसके इस्तेमाल करने का और उसकी मिल्कियत का तुम्हें हक शरीयत ने नहीं दिया है, उसका इस्तेमाल बातिल है। चाहे बज़ाहिर आपने कितनी मेहनत से और कितनी मुश्किल से ख़रीदा हो, मसलन आम जो है आपने पत्तों पर ख़रीद लिए बाग, अब ये बाग कितनी जगह, ये आम कितनी जगह बिके, 100 जगह बिक गए, यहाँ से बाग वाले ने किसी और को दिया और यहाँ से लेकर खतौली मंडी में गया और मंडी से वहाँ चला गया, क्या नाम है, दिल्ली आज़ाद मार्केट, और वहाँ से सऊदी अरब चला गया या दुबई चला गया, और दुबई से अमेरिका बिक गया, सबने पैसे लेके गया। लेकिन ये बे हमेशा बातिल रहेगी जब तक शरई जाब्ते के मुताबिक, मालिक ही नहीं हुआ वो, किसी ने चोरी का माल बेच दिया, अब दूसरे को माल नहीं था चोरी का, उसने दूसरे को बेच दिया, दूसरे ने तीसरे को बेच दिया, एक ने मजदूरी की पूरे दिन, सारे दिन मेहनत से मजदूरी की, और मजदूरी 8 घंटे की ड्यूटी थी, 9 घंटे की
और उसमें से पैसों में से वो पैसे वो माल ख़रीद दिया जो चोरी का था, वो बातिल होगा, वो हलाल नहीं होगा, चूँकि अल्लाह के क़ानून के मुताबिक नहीं है। तो अल्लाह ताकुलु अमवालकुम में एक ये भी इशारा है कि जब आप किसी बातिल और गुनाह के ज़रिए किसी का माल हड़प करेंगे तो एक सिलसिला माल हड़प करने का शुरू हो जाएगा। अगर आपने जो है वो पनीर में कुछ मिलावट बनाकर आपने पनीर बनाया कुछ बनाकर की, तो फिर वो दूध जिसने आपको बेचा था दूध पनीर बनाने के लिए, वो उसमें पानी मिलाएगा, फिर आगे मसालों में मिलावट, फिर उसमें मिलावट, फिर उसमें मिलावट, तो आपकी जेब से जो पैसा है वो आपकी जेब से भी इसी तरह बेईमाने से कटेगा जिस तरह आपने दूसरे का बेईमाने से कटा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये समझो कि आपने बेईमाने से और बातिल तरीक़े से माल खा लिया, तो बातिल तरीक़े से मत खाओ। तो हमें और इसके लिए हमें इल्म जानना ज़रूरी है। हर काम करने से पहले कोई रोज़गार कर रहे हों, कोई मजदूरी कर रहे हों, कोई काम कर रहे हों, तो उसके मसाइल शरई जानना ज़रूरी है। वरना बहुत दफ़ा आदमी ये समझता है कि मैं बहुत हलाल तैयब तरीके से कमा रहा हूँ और वो बाद दफ़ा हलाल होता है। मसलन फुकहा ने लिखा है सरात कि सतर खोल कर जो माल हासिल किया जाए वो हराम है, सतर खोल कर। अब अगर आपने मजदूरी की और 8 घंटे की जगह 9 घंटे की, लेकिन नेकर पहन कर अंडरवियर पहन कर कर रखा है, तो ये हराम होगा। या औरत बेपर्दा कमा रही है, वो सतर है औरत का, सतर। अब वो बेपर्दा कमा रही है तो ये माल कितनी भी मेहनत से ईमानदारी से उसने कमाया होगा, हराम होगा। या जिस खेती की आमदनी का उश्र ना निकाला जाए, खेती की आमदनी में ज़कात जिस तरह माल की है और दूसरी चीज़ों की है, इस तरह खेती की ज़कात है। अब खेती की ज़कात जो है वो क्या है, उश्र है और निस्फ उश्र है, या तो 10वां या 20वां उसमें से निकालना है। अब वात वो यौम हक्का हसादी, उसे जो है जिस दिन आमदनी आई है उसी दिन अदा करना है। ज़कात को आप 1 साल 2 साल बाद अदा करेंगे तो अदा हो जाएगी और फिर वो माल पाक हो जाएगा, जब तक नहीं करेंगे। लेकिन उश्र को उसी दिन पहले निकालना है। खेती जब आपके लिए हलाल होगी, जैसे मुर्गा जब तक बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर बगैर हलाल ना हो झटके का कहलाता है, या बकरा, इस तरह जब तक उश्र नहीं निकालेंगे सारी आमदनी हराम होगी। उश्र उसी दिन निकालने, उसमें से पहले निकालना है, फिर उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, अक्सर फुका की राय है। तो हमारे यहाँ इसका रिवाज नहीं है, मुसलसल बातिल खा रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमेशा वो बुराई की तरह, वो खराबियों की तरह होता है। इस सिलसिले में एक और बात मेरे जहन में ये बात आई, चूँकि असल बात यह है, मैंने ये बात पहले भी अर्ज की थी कि ये कुरान मजीद के ऊपर ये बहुत बड़ा हिजाब और बहुत बड़ा पर्दा है हमारे लिए, हमने लोगों के सामने डाला हुआ, एक तरह की दीवार खड़ी कर दी है इंसानियत और कुरान के दरमियान, कि हमने कुरान का इस तरह तारुफ कराया है। कुरान के बारे में जब कभी होती है तो दिफा का अंदाज भी हमारा इसी तरह होता है जैसे ये हमारा मजहबी ग्रंथ है, मुसलमानों की किताब है। मुसलमानों की किताब नहीं है, इसलिए कि मैंने अर्ज किया था उस रोज़ के जो है कुरान मजीद में 6666 आयात में से 553 आयात आकाम के बारे में है, यानी उनके बारे में यह है कि वो उसमें सिर्फ उन लोगों से ख़िताब किया है कुरान ने उसके मुखातब वो लोग हैं जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, और 470 आयतें ऐसी हैं जो कॉमन ख़िताब है मुसलमानों गैर मुस्लिमों से भी, और 5800 कुछ आयात बचती हैं जिनमें कुरान सिर्फ उन लोगों के लिए या उन लोगों से ख़िताब करता है जो अपने आप को गैर ईमान वाला कहते हैं, मुसलमान नहीं कहते। वो 80% से ज़्यादा कुरान उन लोगों के लिए है जो अपने आप को मुसलमान नहीं कहते, गैर मुस्लिम कहते हैं। तो उस किताब के बारे में ये कहना कि मुसलमानों का धार्मिक ग्रंथ है, कितना गलत तारुफ है। लेकिन इसमें ये बात भी है कि 471 आयात, ये 553 आयात जो अहकाम की हैं जिनमें हलाल हराम के कायदे बताए गए हैं कि ये अच्छा है ये बुरा है, झूठ बोल नहीं बोलो, असच बोलो, ये अमानतदारी करो, ये करो वो करो, तो इसके भी बयक वास्ता मुखातब वो लोग भी हैं जो मुसलमान नहीं है, उनसे भी ये बात कही गई है। ये उनके लिए भी आकाम है कि तुम मुसलमान होकर इन आकाम पर अमल करो, गोया बयक वास्ता उनमें उनमें भी वो शामिल है। तो अब यहाँ ये हलाल हराम के सिलसिले में मुझे एक ख़ास वो याद आया कि मैंने कहा कि हलाल हराम वो नहीं है। देखिए इसमें आखिरी दर्जे में एहतियात और आखिरी दर्जे में करनी चाहिए, खुसूसन एक मुसलमान के लिए जिसका दो ईमान, मुसलमान कहते हैं किसका, जिसका ईमान हो 7 चीज़ों पर ईमान, के बगैर मोमिन नहीं होता। उसमें एक है एक आखरत पर ईमान और एक तकदीर पर ईमान।
तो आखिरत में आदमी को कदम हिलाने की इजाज़त नहीं जाएगी जब तक कि माल के बारे में सवाल न दे दे, कहाँ कितना कमाया, कितना खर्च किया और हराम माल खाया होगा, तो कितनी ज़्यादा 700 मकबूल नमाजें देनी पड़ेंगी। हदीस में एक लुकमा, एक दानिक, तीन दमड़ी माल आराम की खाई होगी तो 700 मकबूल नमाजें देनी पड़ेंगी। एक दूसरी रिवायत में तो इससे ज़्यादा सख्त है कि हराम माल से पला हुआ जिस जिन जन्नत में नहीं जाएगा। उलमा ने इसके अंदर, शारईन ने ये भी वही शामिल की है, इसमें ये बात भी शामिल है कि हराम माल से पला हुआ जिस्म ईमान पर नहीं मौत आएगी। इसलिए कि हदीस में आया, राई के दाने के बराबर जिसके दिल में ईमान होगा वो जन्नत में जाएगा, हराम माल से पला हुआ जिस्म जन्नत में नहीं जाएगा। इसका मतलब ये है कि मौत से पहले ईमान छीन लिया जाएगा। कितनी सख्त वईद है, कितनी सख्त वईद है। आखरत, आखरत पर ईमान है, हमें जाना है वहाँ कि वहाँ जन्नत में जाना नसीब नहीं होगा। फिर आदमी, फिर दूसरे तकदीर पर ईमान, तकदीर पर ईमान यानी अल्लाह ने लिख दिया है पहले हदीस में जो चीज़ें तकदीर में लिख दी हैं। तकदीर के दो हिस्से हैं, तकदीर मुबरम, तकदीर मुअल्लक। मुअल्लक ये होती है कि अल्लाह ताला ने यह फैसला कर दिया, बंदा ये करेगा तो हम ये कर देंगे, ये करेगा तो ये कर देंगे, कुछ चीज़ें ऐसी हैं। लेकिन मुबरम वो है जो बिल्कुल उसमें से कुछ गड़बड़ ही नहीं सकती। उसमें जो है सबसे अहम बात जो तकदीर मुबरम की है, हदीस में है, आदमी माँ के पेट में होता है, उसकी उम्र, उसकी मौत का बहाना, उसका रिस्क लिख दिया जाता है। और रिस्क जो है शरीयत की इस्तलाह में पैदा होने से लेकर मौत तक काम आने वाली हर चीज़ को रिस्क कहते हैं। कितनी हवा खाएगा, कितनी दवा खाएगा, कितने बड़े मकान का मालिक होगा, किस मेयार के कितने कपड़े पहनेगा, कितने पैसे ज़िंदगी भर अपने इस्तेमाल में लाएगा, कितने। अब बाज़ लोगों ने तो कहा है कि इज्जत भी चूँकि इसी दुनिया की चीज़ है इसलिए इज्जत भी लिख दी गई है। कितने लोग हजरत कहेंगे, कितने लोग भाई साहब कहेंगे, कितने लोग भैया कहेंगे, ये भी लिख दिया गया। आदमी को इसका इख्तियार ही नहीं कि उसे घटा बढ़ा ले। कुरान मजीद ने बड़ी अजीब बात कही है, वफ़िस समाए रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून फ़वरब्बिस समाए वलअर्ज़ इन्नहु लहक़ुम मिस्ल मा अन्नकुम तन्तिक़ून। आसमानों में है तुम्हारा रिज़्क़, आसमानों में है तुम्हारा रिज़्क़ और हमारा तुमसे वादा है, जो तुम्हारा रिस्क है तुम्हें तुम तक पहुंचाने का हमने वादा किया है, तुमसे वादा किए गए हो तुम कि तुम्हारा रिस्क, तुम्हारे मुकद्दर का रिस्क पहुंचाना हमारे जिम्मे है। रब्बुस समाए वल अर्ज़ इन्नहु लहक़ुम मिस्ल मा अन्नकुम तन्तिक़ून, आसमान और ज़मीन के रब की कसम, ये बिल्कुल सच्ची बात कह रहे हैं, हक बात कह रहे हैं और ये कोई अजनबी अछूती बात नहीं कह रहे। ये ऐसी बात कह रहे हैं जो रोज़ाना अपनी आँखों देखी बातों का तुम जिक्र करते हो। मैं घर से चला था, रास्ते में देखा एक कार आ रही है तो उसमें देखा दो मेहमान हैं, वो रुक कर मुझे सलाम करने लगे। फिर आगे चला तो देखा यहाँ नीम के नीचे एक और गाड़ी खड़ी हुई थी, फिर वे आगे आए, उन्होंने भी सलाम किया, बड़े खुश हुए मिलकर, अच्छा आप भी आए। फिर यहाँ आ गए, यहाँ देखा कुछ लोग वजू कर रहे थे, फिर मैं आ गया तो नमाज का वक्त हो रहा था, सुन्नतें पढ़ने लगा। जब इस तरह जिक्र करेंगे तो कोई ये नहीं कहेगा वाकई ये तो आम बात है भाई, इसमें क्या बात है। इस तरह के है ये हमारे लिए, तुम्हारा रिस्क तुम तक पहुँचाना यानी आसमानों में है तुम्हारा रिस्क, आसमानों यानी तुम्हारी दस्तरस में ही नहीं है। जितना हम नाजिल करेंगे उतना मिलेगा। आपके डाका डालने से, चोरी करने से, चीटिंग करने से, धोखा देने से, लूटने से, होशियारी से, चालाकी से हरगिज़ हरगिज़ बढ़ने। अगर हम ये ज़रा सा गौर करें तो ये मालूम होता है, अगर किसी की मेहनत तगोदोर कोशिश से किसी का रिस्क बढ़ पाता तो 18 घंटे मजदूरी मेहनत करने वाले मजदूर ज़्यादा मालदार होते, और किसी की चालाकी होशियारी से होता तो ये नहीं होता कि 8वीं क्लास पास सेठ जी और शेख साहब होते हैं, उनके पास चार्टर्ड प्लेन होते हैं अपने जहाज़, और इनके पास बड़े बड़े बैरिस्टर और बड़े बड़े हाई क्वालिफाइड लोग उनके वहाँ नौकरी करते हैं, जिनके पास बाज़ दफ़ा 2-व्हीलर भी नहीं मैसर होता उनको, 4-व्हीलर की तो बात क्या है। से मालूम होता है कि रिस्क मुकद्दर से है, तकदीर से मिलता है आसमान। अब वो एक मरतबा मैं जामिया की मस्जिद में सिलसिले में बात कर रहा था, एक प्रोफेसर साहब कहने लगे इसका मतलब तो हाथ पे हाथ रख के धर जाए आदमी, फिर रोज़गार करने की क्या ज़रूरत है। यानी कि रोज़गार का ही हुक्म दिया गया है, कस्बुल हलाली फरीज़तुम बादल फराइज़। कस्ब कहते हैं बकदर ज़रूरत हासिल कर लेना, कस्ब कहते हैं तमाम कस्बुल हलाल, हलाल का हासिल करना तमाम फराइज के बाद फ़र्ज़ है, तमाम फराइज के बाद फ़र्ज़ है। हमने क्या कर दिया है, कस्बुल माली फरीज़तुन क़ब्ल अल फराइज़, सारे फराइज से पहले हमने रोज़गार को कर दिया। नमाज हम उस तरह पढ़ते हैं जिस तरह हमारी रोज़गार इजाज़त देगा, अगर जमात से पढ़ने की मौका होगा तो जमात से पढ़ेंगे, अगर अदा पढ़ने का मौका होगा क्या कहें साहब ड्यूटी है कैसे होगा, ये नहीं बादल सारे फराइज के बाद। रोज़ा भी हम उसी तरह रखेंगे, अगर क्या कहें साहब पूरे दिन मजदूरी करनी पड़ती है तो रोज़ा कैसे रखें,
हज का सिलसिले में भी यही बात है कि जब रोज़गार मौका देगा और रोका होगा तो उसके बाद हज कर सकेंगे। कैसे जाते साहब, ड्यूटी से छुट्टी तो नहीं मिलती, हर तमाम फ़राइज में हमारे यहाँ यही होता है ना। तो बादल फ़राइज था, सारे फ़राइज के बाद था हलाल हासिल करना, माल हासिल करना नहीं, हलाल यानी हराम से बच के हलाल तरीके को इख्तियार करना, ये था। तो हम गुलाम हाथ पे हाथ पूरा के गुलाम आका की तरफ, ज़रा सोचें आका की तरफ से हुक्म है कि चलो भाई खाना तकसीम हो रहा है गुलामों को, अपने मुलाजिमों को, तो ये बात कितनी ज़्यादा बेअदबी की है और गुस्ताखी की है कि उनके ज़िम्मे हैं तो घर पहुँचा देंगे, हमें क्या ज़रूरत है लेने आने की, क्या फर्मबरदार गुलाम का, हम गुलाम है, बंदे हैं, तो बंदों का क्या हक है, साफ सुथरे बर्तन लेकर सआदत से हाजिर हो जाएं। अब अगर साफ सुथरा खाना तो जितना आका की तरफ से मिलेगा उतना ही मिलेगा बैठेगा, लेकिन हमारे बर्तन जैसे होंगे वैसा हो जाएगा, अगर वो गंदे बर्तन होंगे तो गंदा हो जाएगा, उसमें खाना नापाक होगा, और अगर साफ बर्तन लेंगे तो साफ हो जाएगा। ये नहीं कर सकते घटना है बढ़ाना। इस सिलसिले में हज़रत अली करमल्लाहु वजह का वाक़या बार बार सुनाने को दिल चाहता है, हज़रत वाला में कल भी वर्ज कर रहा था कि हज़रत हमारे सुनाते वाक़यात, तो ये इरशाद फरमाया करते हैं, हमने अपने आशियाने के लिए जो चुभे दिल में वही तिन के लिए, समझ में आने के लिए, वाकई के आदमी ज़रा गौर करे, आदमी कितना बड़ा खसारा और कितना बड़ा नुकसान मोल लेता है हलाल और तैयब को छोड़कर हराम की तरफ बढ़ना और हराम को इख्तियार करना आखरत की ज़िंदगी, जबकि हराम करके आदमी एक हब्बा बराबर बढ़ा नहीं सकता, बस अपने मुकद्दर के हलाल को ही हराम कर सकता है या हराम को हलाल कर सकता है, इंसान को इससे ज़्यादा इख्तियार ही नहीं है। हज़रत अली करम अल्लाह वजह का वाक़या लिखा है हदीसी किताबों में कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उनसे ये बात अर्ज़ की कि अली बताए तुम्हें, ये हमारा पड़ोसी जो है ये बहुत ज़्यादा परेशान है, इनके यहाँ सुना कई रोज़ से फाके हो रहे हैं। हमने खैर खबर डी ली, हज़रत अली करम अल्लाह वजह परेशान हो गए, पड़ोसी के बारे में हमें अंदाज़ा नहीं था इतना, तो फिर वो कुछ ले कुछ बेचे घर की कोई चीज़, घर में तो कुछ था नहीं कि दे सके, तो अब घर में क्या होता था, एक ज़रा पुरानी जो माले गनीमत में मिली थी वो जो है हज़रत अली करम अल्लाह वजह लेकर निकले घर से कि बाज़ार में बेचकर पड़ोसी को दे दूंगा ये पैसे, तो कुछ वक्ती तौर पर इनकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी, फाके ख़त्म हो जाएंगे। अब ज़ोर का वक्त हो गया, मस्जिद के बाहर रख दी वहाँ पर ज़ेरा और नमाज़ पढ़ने लगे, नमाज़ पढ़ के आए तो देखा कि वो ज़ेरा वहाँ मौजूद नहीं थी, तो इस पर हज़रत अली करम अल्लाह वजह बहुत परेशान हो गए कि मैं तो पड़ोसी के की ज़रूरत के लिए, अब ये भी ज़रा चली गई है, मेरे पास कोई और चीज़ भी नहीं है जिसको बेच कर मैं पड़ोसी की मदद करूं, बहुत ही ज़रा जहन पर दबाव था और बहुत तबीयत में ज़रा शिकस्तगी थी कि अगले रोज़ जा रहे थे तो उन्होंने देखा एक साहबी, वही ज़रा की कुछ पहचान थी, उस पर कोई निशान था ख़ास, वो उन्होंने देखा कि दूसरे एक साहबी हैं उनके हाथ में वो ज़रा है, हमारी तरह होते आज के ज़माने में कहते चोर चोर पकड़ लो मेरी ज़रा, लेकिन उनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदाब सिखाए थे ज़िंदगी के, हुकूक सिखाया, कैसे हक है, क्या हक है एक मुसलमान का, कितना हक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूद के 70 दर्जे हैं, अदना दर्जे का गुनाह अपनी माँ से जिना करने के बराबर है, अदना दर्जे के सूद का गुनाह अपनी माँ से जिना कर, बदतरीन सूद किसी मुसलमान की आबरू रेजी, बदतरीन सूद किसी मुसलमान की आबरू रेजी है, इज्जत देकर काबे की तरफ को इशारा करके फरमाए कि काबे मुझे मालूम है कि तू अल्लाह का कितना मोहतरम घर है, कि तेरी तरफ जो है एक निगाह पड़ते ही आदमी गुनाहों से ऐसा पाक हो जाता है जैसे आज माँ के पेट से पैदा हो, लेकिन एक अदना मुसलमान की कदर व कीमत अल्लाह के नज़दीक तुझसे कहीं ज़्यादा है, अब उसकी तौहीन करना उसकी तकलीफ, तो उन्होंने जाके सलाम किया हज़रत अली करम अल्लाह ने चोर चोर करने के बजाय जाके अदब से सलाम, अस्सलाम वालेकुम भाई साहब ये ज़रा आपने कहाँ से ली है, तो उन्होंने बताया कि मैंने फ़लाँ नौजवान से ख़रीदी है, हज़रत अली करम अल्लाह वजह फूट फूट कर रोने लगे, बैठ गए, इतना हो गया असर हुआ कि खड़े नहीं रह सके बहुत देर, अब अली मैंने इतने दिरहम की ये ज़रा ख़रीदी है इसमें रोने की क्या बात है, कहा ये ज़रा मैं घर से लेकर चला था इसके पैसे बेच कर बाज़ार में उसी नौजवान को देने को जिसने चुरा कर बेच ली, बाहर से उठा के उसने बेच ली, हलाल को पसंद नहीं किया आराम, बस इतना ही इख्तियार है इंसान को, हलाल कर ले आराम कर ले। इसलिए तकदीर पर ईमान के बावजूद और आखरत पर ईमान के बावजूद एक मुसलमान का हराम से न बचना और हलाल के लिए तगोदो न करना, उसमें एहतियात न करना अपने साथ आखिरी दर्जे में दुश्मनी है, अपनी दुनिया और आखरत के, दुनिया के साथ भी दुश्मनी है, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हराम माल आदमी खाता है तो उससे उसकी तबीयत गुनाहों की तरफ मायल होती है, और हलाल हराम माल खर्च करता है
उसमें बेबरकती होती है, और वारिसों के लिए छोड़ देता है तो उनके लिए जहन्नम की आग छोड़ कर जा रहा है। अल्लाह के नबी वारिसों के लिए छोड़ रहा है, उनके लिए भी जहन्नम की आग छोड़ कर जा रहा है, तो इसलिए कितनी है। तो इसमें आखिरी दर्जे में एहतियात करनी चाहिए। लेकिन मैंने अर्ज किया कि इसमें ज़ाबता और कायदा हमारे रिवाज को नहीं है, ज़ाबता कायदा हमारे रिवाज को नहीं, शरीयत के हुक्म अल्लाह के हुक्म है। शरीयत जिस चीज़ को हलाल कहे उसको हलाल, शरीयत जिस चीज़ को हराम कहे उसको हराम कर। तो इस सिलसिले में एक मसले की वजाहत मेरे जहन में आ रही है, चूँकि हर चूँकि कुरान का मौजू ही किताब हिदायत और किताब दावत है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद की शक्ल में हमें इंसानी फलाह के लिए और इंसान की कामयाबी के लायक और उसे जन्नत में जाने के लायक, तकवे की सिफत पैदा करने के लायक जो है किताब, एक निसाब तैयार किया अल्लाह ताला ने खुद। बंदों की अकल पर नहीं रखा, बंदों के इल्म पर नहीं रखा, बंदों की तगोदो उस पर नहीं रखा, जांच और परख पर खुद अल्लाह ताला ने निसाब बना कर दिया, और इसका उनवान अल्लाह ने किताब हिदायत और किताब दावत किया। इसलिए हर मजमून हर आयत से अगर उसके गहराई में उसके अंदर चले जाएंगे तो दावत से कुछ ना कुछ लिंक ज़रूर मिल जाएगा, उसको ज़रूर मिल जाएगा। हज़रत बरे सग़ीर के फ़ुक़हा में हज़रत मुफ्ती खालिद सैफुल्ला रहमानी साहब आप जानते हैं, बहुत ही मोतदिल किस्म के फ़ुक़हा में और बहुत ही शफीक फ़ुक़हा में। बाद फ़ुक़हा ऐसे होते हैं, हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह ने लिखा है कि तीन पाँच किस्म के लोगों के साए से भी दूर भागो। उनमें से एक किस्म के वो लोग हैं वो फ़ुक़हा जिनके यहाँ जायज़ होता ही ना हो, हलाल होती ना हो, हमेशा हराम हराम। वो जो थे उनकी किताब थी वो शेख यूसुफ़ुल क़रज़ावी की अलहलाल वल हराम, तो बाद लोगों ने उस पर एतराज़ किया कि इसमें बहुत ही तारुर, बहुत ही आज़ादी, बहुत सी चीज़ों को आपने जायज़ हलाल कर दिया है जो नहीं होनी चाहिए, बहुत ही यानी इसमें सेल पसंदी से इसमें वो किया गया है। तो वो कहते थे नदवे में आए तो कहने के मैंने उनसे कहा कि इसका मतलब यह है कि मेरी किताब का नाम अल हराम वल हराम फिल इस्लाम होना चाहिए, अल हलाल वल हराम ना हो बल्कि अल हराम वल हराम फिल इस्लाम होना चाहिए, इस्लाम में सब कुछ हराम ही हराम हो। तो बाज़ फ़ुक़हा ऐसे होते हैं कि अगर वो किसी न किसी तरीके से अगर वो किसी चीज़ की नाजायज और फ़कीह की शान ही है कि अगर उसे उससे मसला पूछा जाए और कोई बात बताने की ज़रूरत पेश आए तो कोई चीज़ हराम है और नाजायज़ है तो फिर उसके मुतबादिल कोई हलाल तरीक़ा उसे बताना चाहिए कि ये काम कर लो तुम्हारा काम भी हो जाएगा और हलाल भी हो जाएगा। तो हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्ला साहब का एक ख़ास मिजाज, बशीर वला तुनफ़िर, यस्सिर वला तुअस्सिर, तबशीर फ़िल दावा तहसीर फ़िल फ़िक्ह, आसानी पैदा करने वाले फ़ुक़हा में। उन्होंने वहाँ राबता आलम इस्लामी में एक जो है मकाला पढ़ा था सऊदी अरब में, उसका उर्दू तर्जुमा छपाया, उसका खुलासा यह है कि जिन मुल्कों में और जिन शहरों में और जिन इलाकों जिन बस्तियों में मुसलमानों के लिए अपने ईमान और आमाल पर जम कर रहना मुश्किल है, ईमान का बचाना भी आमाल का बचाना, वहाँ चारों तरफ शिर्क है, चारों तरफ बेहाई है, वहाँ रहेंगे कारोबार करेंगे तो हराम तिजारत में सूद में बैंकों से वाबस्ता होना पड़ेगा, वहाँ रहेंगे तो बेपर्दगी हो ही जाएगी, बदनजरी होगी, वहाँ रहेंगे तो नमाजें वक्त पर पढ़ना मुश्किल होगा, वहाँ रहेंगे तो जो है को एजुकेशन की वजह से घर में ख़ानदानों में और बच्चों में शरीफ घरों में बड़ी बड़ी दास्तानें सुनने को मिलेंगी, बड़े बड़े वाक़ियात और अफसाने बनेंगे, वहाँ रहेंगे तो जो भी है वहाँ पर मतलब अपने ईमान पर और अपने आमाल पर जमना और अपनी ईमान आमाल की हिफाजत करना मुश्किल है, वहाँ किसी मुसलमान के लिए रहना कारोबार करना, कारोबार करना, वहाँ रोज़गार करना, वहाँ मजदूरी करना, वहाँ घर बनाना, वहाँ रहना शरण जायज़ और हलाल नहीं है, वहाँ का रोज़गार हलाल नहीं होगा। हलाल हराम के बारे में फरमाया, शुरू में ही बात कही कि हराम हलाल वो है जो शरीयत के मुताबिक हलाल हो। और एक मिसाल दी उन्होंने कि लड़का लड़की ने के वालदेन ने रिश्ता किया, फैमिली इंगेजमेंट हुआ घर वालों ने किया जो होता है, और वो बिल्कुल सारे शरई ज़ाब्तों और कायदों के मुताबिक हुआ। बहुत से शरई ज़ाब्ते कायदे तो होते ही नहीं हमारे यहाँ, मसलन एक ज़ाब्ता जिसको बहुत ज़्यादा पामाल किया जाता है कि लड़के से तो इजाज़त ले ली जाती है, लड़की से इजाज़त नहीं ली जाती, लड़के से तो खूब पूछ ले, लड़का तो जरी है, अगर लड़का के मर्ज़ी के बगैर कर देंगे तो वो तो भाग जाएगा या मना कर देगा, इन वक्त पर भी मना करने की हिम्मत करता है, लड़की बेचारे माँ बाप की शर्म और उनकी इज्जत की लाज में दबी रहती है, घुटी रहती है, पसंद हो ना हो कुछ भी, तो आमतौर पर उनसे इजाज़त ली नहीं जाती। हालाँकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ा ज़ालिम है वो शख्स, बड़ा ज़ालिम है वो शख्स, बड़ा ज़ालिम है वो शख्स, एक और दूसरी रिवायत में बड़ा उसने बड़ा जुल्म किया, उसने बड़ा जुल्म किया, उसने बड़ा जुल्म किया। साहबा ने पूछा किसने, यह कौन है ज़ालिम, तो आपने दोनों के जवाब में ये फरमाया वो जिसने अपनी लड़की की शादी उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ की।
और वो जो निकाह के वक्त की इजाज़त है, निकाह के वक्त की जो इजाज़त है कि खामोशी इजाज़त होती है अगर कुछ बोले नहीं, तो ये शादी रिश्ते की इजाज़त नहीं है। रिश्ते की इजाज़त ये है, तरीका ये है कि उसकी बहन से, उसकी किसी सहेली से जिससे बेतकल्लुफ़ वो राय दे दे, उसे पूरी तफसील बता कर उससे राय ली जाए। अच्छा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक नज़र एक दूसरे को देख ले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मगर चूँकि हम रिवाज को दीन को समझते हैं, हमारे यहाँ तो बड़ी शर्म की बात है लड़का लड़की कैसे देख ले, और सारी चीज़ों में कोई बेशर्मी की बात नहीं, सारे दिन बेहयाई बेशर्मी बेपर्दगी करती फिरेगी गैरों के साथ और सारी दुनिया के नामहरों के साथ, रमज़ान मुबारक में चूड़ी वालों के साथ, कपड़े वालों के साथ, अशरे आखिरा में और ताक रातों में बेहयाई बेशर्मी करती फिर रही है मुसलसल, उससे कुछ नहीं है। लेकिन वो जो शरई जाबता है उसमें हम वो करते हैं। तो सारे शरई, उन्होंने लिखा है कि सारे शरई जाबतों के मुताबिक रिश्ता हो गया। अब जब रिश्ता हो जाता है तो मशहूर भी हो जाता है इलाके में, शुरू शुरू में बताते हैं ये होने वाले ससुर हैं, ये मेरे होने वाले दामाद हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये होने लगता है ये मेरा दामाद है, होने वाले रफ्तार रफ्तार साइलेंट होते जाते हैं जबान में अल्फाज, तो वो जो है पोशीदा होता चला जाता है, तो फिर ये मेरे दामाद हैं और ये मेरे ससुर हैं। अब लड़का ये सोच कर के हो तो गया ही, अब सबको मालूम है कि ये रिश्ता हो गया है, तो लड़की क्या करेगा जब तेरी मेरी राजी, क्या करेगा मुल्ला काजी, क्या ज़रूरत है इतने छुआरे खर्च करने की और इतना झंझट लेने की, लोगों को बुलाएंगे मेहमानों को, बस जब हम ये मेरे रहना तो साथ रहने लगे तो हरगिज़ हरगिज़ ये हलाल नहीं होगा, जिना ही रहेगा, चूँकि शरई ज़ाब्ते के मुताबिक हलाल नहीं हुआ है। इस तरह वो कारोबार जाओ ऐसे मकामात पर, ऐसे शहर हैं, ऐसे मुल्कों में रहकर किया जाए, वहाँ बसना, वहाँ मकान बनाना, बच्चों को पढ़ाना जायज़ और हलाल नहीं है, चाहे वो कितनी मेहनत से बज़ाहिर ईमानदारी से और दयानत के साथ आप कारोबार कर रहे हैं या मजदूरी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, जहाँ पर ईमान आमाल के लिए ख़तरा है वहाँ से शरीयत तीन जो है जिम्मेदारी आयद करती है। पहली तो ये है कि अगर ताकत है आदमी आप में और आप में हिम्मत है और ताकत है और मरकजियत है, वो जो शराइत बताए गए हैं वो है और अमीर मौजूद है, तो आप ताकत के बलबूते पर माहौल को बदलें, उसमें इस्लामी निज़ाम की के लिए माहौल साजगार करें, माल बनाए। पहली बात कहा कि इसके लिए मुकल्लफ नहीं है, हमारे पास मरकजियत भी नहीं है, हमारे पास ताकत भी नहीं है, हमारे पास अमारत भी नहीं है, तो हम अभी इसके मुकल्लफ नहीं, तो फिर वहाँ से हिजरत करना फ़र्ज़ है। अगर ऐसी जगह रहता रहा अपने ईमान आमाल को ख़तरे में डालकर, खेती करता रहा, रोज़गार करता रहा, कुछ करता रहा, वहाँ रहा, तो जो है ऐसे आदमी का ईमान मोतबर नहीं होगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे अलम तकुन अर्दुल्लाह वासिया, कि अल्लाह की ज़मीन वसी नहीं थी, वहीं अपने ईमान को आमाल को और अपनी ज़िंदगी को अपने दीन को ख़तरे में डालते रहे, वहाँ रहते रहे, वहाँ से भाग जाना चाहिए था। हिजरत और बहुत सारी आयात और बहुत सारी अहादीस इस सिलसिले में उन्होंने इस्तदलाल के तौर पर जमा की। अब हिजरत का मतलब यह है कि शहरी कवानीन ऐसे नहीं, किसी मुल्क में चला जाए आदमी, और जाए तो कहाँ जाए, सब जगह के हालात ऐसे हैं, कहीं भी हालात इस्लाम के लिए उसके लिए साजगार नहीं, तो क्या कर सकते हैं। तो हजरत ने लिखा है कि आखिरी सिर्फ एक ही ऑप्शन है कारोबार के और रोज़गार के हलाल होने का, कि वहाँ दावत की नीयत से रहे। सिर्फ दाई को मुखालिफ हालात में रहने की इजाज़त है, सिर्फ जैसे तबीब को वबाई बीमारियां फैल जाएं तो वहाँ से किसी को ना जाने की और वहाँ किसी को जाने की इजाज़त नहीं, लेकिन तबीब को और तीमारदार को जाने की इजाज़त है शरण, तबीब डॉक्टर नहीं जाएंगे तो क्या होगा। इस तरह दाई को मुखालिफ माहौल में जाने की ज़रूरत, और सही बात यह है कि मुखालिफ माहौल के शर से सिर्फ दाई ही बच सकता है। आखिरी दर्जे का मुत्तकी पारसा और बड़ा शेख शेख उलमशाइख अगर ये कहे कि मुझे कोई मतलब नहीं है इधर उधर क्या हो रहा है, मैं अपने दीन को बचाऊँगा, मैं अपने ईमान को बचाऊँगा, मैं सही ज़िंदगी गुजारूँगा, तो हरगिज़ हरगिज़ यार मैं मुझे इससे कुछ लेना नहीं कि दूसरे की आई में मैं पढ़ूँ, ऐसा हो नहीं सकता है कि वो शिर्क कुफ्र के माहौल में रह रहा हो, कुछ ना कुछ शिर्क इसके दिल में दाखिल ना हो जाए। मिसाल के तौर पर हमेशा सुन्नत के मुताबिक खाना और ज़िंदगी की तमाम चीज़ों को करता थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत ये थी कि आप जब हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब खाने से बर्तन वापस आते तो मैं अपने आका की तबाक को अलग से पहचान लेती थी। उन्होंने पूछा कैसे पहचान लेती उसमें खुशबू, कि हाँ खुशबू भी आती थी, लेकिन असल बात यह थी कि वो ऐसा साफ होते थे बर्तन जैसे उसमें आपने खाना नोशी नहीं फरमाया। अब हमेशा बर्तन चाटता था और साफ करके भेजता था, मेरे नबी की सुन्नत है, लेकिन किसी ऐसे ज़रा मॉडर्न से इलाके में चला गया जहाँ दावत हो रही है, कुछ लोग इधर उधर के हैं, तो शर्म की वजह से आज बर्तन साफ नहीं किया कि लोग ये कहेंगे कि बिल्कुल ही ऐसा इसे मिलता ही नहीं खाने को। तो अब जाहिर है कि अल्लाह के मुकाबले में गैरुल्लाह की अहमियत की वजह से अपने नबी की सुन्नत छोड़ी, तो ये भी तो शिर्क का एक हिस्सा हुआ ना ये बात।
ऐसी चीज़ें बहुत सी शामिल हो जाएंगी। तो हमें हलाल हराम, मैंने अर्ज़ किया कि हलाल ये पहलू भी इसकी बड़ी ज़रूरत है कि लोग ज़ाय किया जाए, सिर्फ ये मसला लोग समझ लें तो हम हिंदुस्तान में खैर उम्मत बनाकर क्यों भेजे गए हैं, ये हमारी समझ में आ जाएगा। तो इस सिलसिले में बड़ी हसासियत चाहिए, बहुत एहतियात चाहिए। और जब आदमी देखिए, एक बात ये भी है, तकवा जब इख्तियार करता है, हलाल हराम के सिलसिले में एहतियात करता है, तो अल्लाह की तरफ से जो जुमला फ़ज़ाइल और जुमला इनामात देने का है, मैं ये तकिल्ला यजल्लहु मिन अम्रिही युसरा, एक तो ये बात कही कि अल्लाह ताला जो जो आदमी तकवा इख्तियार करता है और बहुत हराम माल से बचता है और पाकिज़ा माल एहतियात करता है, तो अल्लाह ताला आसानी का रोज़गार अता फरमाते हैं। एक ही हदीस से आता है कि अल्लाह ताला इज्जत का रोज़गार है, भाई ये तकिल्ला इजल्लहु मखरजम वयरज़ुकु मिन हैसुलात, ऐसी जगह से उसको रिज़्क देते हैं जहाँ से उसको गुमान भी होता, खुशी के साथ रोज़गार मिलता है उसे, गम के साथ, तंगी के साथ, परेशानी के साथ नहीं, तंगी के साथ नहीं, खुशी का रोज़गार मिलता है, ये होता है। और उसमें उम्मीद तवक्कल अल्लाह इफ़ा हुआ हसबू, अल्लाह ताला इंतज़ाम करते हैं। जब आदमी तकवा इख्तियार करे बिला शुबाब, जरा सी हिम्मत, ठोक कर तो देखा जाता है, घड़ा भी अगर देखा तो जाता है कि आदमी हिम्मत अल्लाह की मान रहा है कि नहीं मान रहा है, शुरू में ज़रा दिल चाहता है अरे छोड़ दूंगा तो यूँ हो जाएगा, यूँ हो जाएगा, यूँ हो जाएगा, ज़रा सी देर को थोड़ी सी मुजाहिदा और मशक्क़त भी आती है, लेकिन अगर हराम को छोड़ दे तो अल्लाह ताला बहुत खुशी वाला और बरकत वाला हलाल रिज्क उसे ज़रूर ही अता फरमाते हैं। कितने लोग हमसे कहते हैं सूद पर लेना चाह रहे थे बैंक में, मगर लोन नहीं लिया, हमने हमसे कहा नहीं कि भाई बच सकते हो, बचना चाहिए आपको, नहीं लिया, अल्लाह ताला ने हलाल तरीके से कैसी आसानी से गैबी इंतज़ाम कर दिया। ऐसा ये रोज़ के वाक़ियात हम देखते हैं। तो इस सिलसिले में हमें जो है कुरान ने ये यहाँ रोज़े का हुक्म देने के बाद ख़ास तौर पर इसमें ये बात अता फरमाई है, वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअ्तदू इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुअ्तदीन। जैसे कल बताया गया था कि सन 6 हिजरी में जो है वो सुलह हुदैबिया हुई थी, इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जा रहे थे उमरे के लिए एक बड़ी 1400 या 1500 सहाबा के साथ, और हुदैबिया वहाँ लोगों ने रोक दिया कुफारा ने, कुरैश और मक्का के लोगों ने, और उन्होंने कहा कि अब तो हम नहीं जाने दे सकते, इस साल रोक दिया। फिर वो सुलह हुदैबिया हुई, उन्होंने कहा एक साल बाद आप आ जाइए, सुलह हुदैबिया करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले गए, वहाँ जो है मक्का मुअज़्ज़म मदीना मुनव्वरा वापस आए, और जो है फिर एक साल तक बादशाह हुआ। आपने एक नई हिकमत अमली शुरू, ये जो जब आदमी कम्युनिकेशन शुरू हो गया और आपस में राबता शुरू हो गया, तो अल्लाह के नबी सर चुके वो जंग का माहौल ख़त्म हो गया, आपस में मुखासमत का दौर ख़त्म हो गया, सुलह हो गई एक, तो सुलह से फ़ायदा उठाने के लिए अल्लाह के नबी सर ने एक नई अपनी हिकमत अमली बदली, और इब्ने हिशाम, तबक़ात इब्ने साद और सीरत इब्ने इसहाक़ ने, तीनों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा नकल किया है कि आप जो है मस्जिद नबी में मदीना पहुंचे तो लोगों ने बिस्तर खोले नहीं थे, लोगों को जमा किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिस्तर खोले नहीं थे, लोगों को जमा किया, और आपने खुतबा दिया जिसमें जो है इब्ने इसहाक़ इब्ने हिशाम ने तो यहाँ से शुरू किया है कि लोगों बनी इसराइल की तरह मत हो जाना, कि ईसा के हवारियों की तरह मत हो जाना, कि उन्होंने वादा तो किया पूरा नहीं किया, जाओ दुनिया के बादशाहों और अमीरों तक इस्लाम का पैगाम पहुंचा दो। बाकी तीनों ने यह खुतबा यहाँ से शुरू किया है कि लोगों में पूरी इंसानियत के लिए अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ, ताकि तौहीद का पैगाम हर इंसान हर घर तक पहुँचा दूँ, और ये कलमे के पैगाम से कोई महरूम न रहे, कोई घर और कोई इंसान महरूम न रहे। यानी वो जो लोग जो हमें रोक रहे हैं काबे से और जो हमारे मुसलसल दुश्मनी पे आ रहे हैं उनकी मदद कर रहे हैं, उन तक भी हम रसूल ही हैं, उन तक भी हमें पैगाम पहुँचाना, यह हक उनका भी है, ना तक पहुंचा दो। और आखिर के दो जुमले बड़े हैं, मैं आपने फरमाया कि खबरदार तुम्हारी ज़िंदगी इस दीन को उन लोगों तक पहुंचाने के लिए वक्फ होनी चाहिए जिन तक नहीं पहुंचा है, खबरदार तुम्हारी ज़िंदगी इस दीन को उन लोगों तक पहुंचाने के लिए वक्फ होनी चाहिए जिन तक नहीं पहुँचा है। और आखिरी जुमला बहुत ही तवज्जो का है, बहुत ही ज़रूरत का है हमारी, कि जान लो कि अल्लाह की जन्नत उन लोगों पर हराम कर दी गई है, जान लो कि अल्लाह की जन्नत उन लोगों पर हराम कर दी गई है जो लोगों से मामलात में लेन देन तो करते हैं मगर उन तक दीन नहीं पहुंचाते, उन तक बात पहुंचाते हैं उन तक दीन नहीं पहुंचाते,
उनसे सौदा ख़रीदते हैं, उनको सौदा देते हैं, उनके नौकर हैं, उनको नौकर रखते हैं, उनके डॉक्टर हैं, उनके मरीज़ हैं, उनको पढ़ाते हैं, उनसे पढ़ते हैं, उनके बने हुए पंखों में बैठते हैं, उनके बने हुए कालीनों पर नमाज़ पढ़ते हैं, उनके बने हुए माइक इस्तेमाल करते हैं, उनके बने हुए फ़ोनों से अपनी बात करते हैं। ये जो अल्लाह की जन्नत, नो एंट्री का बोर्ड लगा हुआ है, अल्लाह की जन्नत उन लोगों पर हराम कर दी गई है जो लोगों से मामलात में लेन देन तो करते हैं मगर उन तक दीन नहीं पहुँचाते। हम लोग जाहिर है कि ये बहुत फ़िक्र का और बहुत ही फरमान है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, किसी आम आदमी का है नहीं। अल्लाह इंतकवान भाई युवा वो अपनी तरफ से कुछ नहीं फरमाते मगर जो उन पर वही होती है वही फरमाते हैं। तो फिर एक साल में जो काम शुरू हुआ तो जौक दर जौक लोग इस्लाम में आने लगे, जब उन तक बात पहुँचने लगी और जो है वो कम्युनिकेशन हुआ और करीब हुए और इस्लाम को समझने का मौका मिला उन तक पहुँचा तो लोग कौमें और कबीले इस्लाम में आने लगे। फिर एक बड़ी तादाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा अगले साल हस्ब माहिदा उम्रे के लिए गए तो ख्याल ये हुआ कि अगर ये ज़िकादा का महीना है हम पहुँचे और वो जंग लड़ने लगे और माहिदा तोड़ दिया उनका तो कुछ एतबार नहीं तो क्या होगा, हम कैसे लड़ेंगे, हमें तो पाबंदी है। अल्लाह ताला ने फरमाया वक़ातलू फ़ी सबीलिल्लाही अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला ततदू इन्नल्लाह युहिब्बुल मौतदीन, के तुम अगर वो लड़ने लगे तुमसे तो तुम भी उनसे लड़ो, जब वो माहिदा तोड़ देंगे तो माहिदा तो ख़त्म हो गया, फिर तुम माहिदा खिलाफ वर्जी करने वाले नहीं होंगे। लेकिन इस हाल में कि वो माहिदे की खिलाफ वर्जी करके लड़ रहे हैं और तुम बदले में लड़ रहे हो तो उस वक्त भी हरगिज़ हरगिज़ हद से मत गुजरना। ये इस्लाम का अदल इंसाफ, ये एतदाल, ये बैलेंस दीन कि उन लोगों के लिए फरमाने इन्नल्लाह ला युहिब्बु, अल्लाह पसंद नहीं करते हद से गुजर जाने वालों के, वो उनसे जंग हो रही है तुम्हारे मद्दे मुखालिफ हैं लेकिन वो इंसान हैं और उनके जो बाकी हुकूक हैं वो तुम्हारे ज़िम्मे हैं। अल्लाह ताला ने ये पूरी दुनिया में हमें हक अदा करने के लिए भेजा और हुकूक को इंतहाई ज़रूरत के एतबार से, इंसानी ज़रूरत, इंसानी समाज की ज़रूरत के एतबार से बैलेंस तकसीम कर दिया। इस सिलसिले में आमतौर पर यह होता है, गलती ये होती है जब झगड़ा होता है और आदमी पिसता ऐसा जब होता है या मुश्किल में जब पड़ता है, जब एक के हक दूसरों को देता है। इस्लाम ने घरों में होता है, भाई बहनों के हकूक में हो जाता है, माँ बाप बड़े भाई बहन हैं, खाला हैं, चचा हैं, माँ हैं, माँ हैं, बीवी है, इनके हकूक़ के सिलसिले में होता है। और ये तो बहुत ही आम है कि बीवी को राज़ी करने की कोशिश करे तो माँ नाराज़ हो जाएगी, माँ को राज़ी करने की करेगी, तो ये आम तौर पर इस मसले से होते हैं। देखिए ये समझना चाहिए कि इस्लाम ने अगर हमारे पास सलाहियत एक रुपये की है तो सबको बैलेंस तरीके से बांट दिया है, एक पैसा इसका, दो पैसे इसके, तीन पैसे इसके, चार पैसे जितना है उससे ज़्यादा बांटने को नहीं दिया है और जितना जिसका जो हकदार है उतना ही दिया है। माँ को जितना हक देना चाहिए था उतना हक दिया है, बीवी को जितना हक देना चाहिए उतना है, बहनों को, भाइयों को, पड़ोसियों को, तो हमारे पास पूरा है माल। अब अगर हम जो शरई तरतीब है उसके मुताबिक बांटेंगे ये सोचकर कि हमें अल्लाह को राज़ी करना है, बुनियादी बात यह है, पहले ये करें हमें अल्लाह की माननी है, जब यहाँ सुई अटक जाएगी तो फिर सारे मसले आसान हो जाएंगे कि मुझे अपने अल्लाह को राज़ी करना है, मेरे अल्लाह ने जिसका हक जितना दिया उसे देना है उतना। अगर वो वक्ती तौर पर नाराज़ हो जाए और वो राज़ी ना हो तो कुछ दिनों के बाद यकीनन अल्लाह तक को राज़ी करने की जो कोशिश करता है अल्लाह ताला बंदों को उससे राज़ी कर ही देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू अपने और अल्लाह के दरमियान के मामले को सही कर ले, अल्लाह ताला मखलूक और तेरे दरमियान के मामले को खुद ब खुद दुरुस्त फरमा देंगे, जो मखलूक के साथ तेरे मामलात हैं वो खुद ब खुद दुरुस्त कर दिए जाएंगे। तो अब देखिए इस्लाम कैसा एतदाल का मज़हब है कि जो लोग वादा खिलाफी अहद तोड़ कर तुम्हारे साथ मस्जिद हराम में उन हदूद को तोड़ते हुए जिनको कभी तोड़ते नहीं थे, मक्का के लोग और मक्की कुरैशी हरम के जो जाब्ते और कायदे थे, हज के जाब्ते और कायदे थे, वहाँ की हराम की हुई चीज़ों का आखिरी दर्जे में एहतराम करते थे, लेकिन उस एहतराम के बावजूद कि उनके यहाँ रिवाज में इतना पाज़ुलियात करना था उसके बावजूद वो हरम में तुमसे लड़ने लगे और ज़िकादा के मौके पे शार हरम में तुमसे लड़ने लगे, तो फिर तुम लड़ना उनसे फिर कोई बात नहीं है, लेकिन ख़बरदार के हद से तजावुज़ मत करना, ऐसा मत कर देना कि उनकी औरतों को कत्ल करने लगो, ऐसा मत करना कि उनके बच्चों को कत्ल करने लगो, ऐसा मत करना कि उनकी लाशों को मुसला बनाओ, नाक कान काटो, बेहुरमती करो, ऐसा मत करना कि उनके जानवरों को ख़त्म कर दो, उनकी खेतियों को काटने लगो, उनके साथ और जो हकूक़ है उनका ख्याल रखो। ये इस्लाम का इंसाफ, इसका तारुफ अगर हम लोगों तक पहुँचा दें और बताएँ कि ये दीन है
तो फिर वो जो कलंक हमने लगा रखा है इस्लाम पर दूरी लोगों का हक ना अदा करने की वजह से, वो इस्लाम को दहशतगर्दी का मज़हब समझते हैं, इस्लाम को जुल्म का मज़हब समझते हैं, इस्लाम को लड़ाई झगड़े का मज़हब समझते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के हम अपने जुर्म से तौबा करें और कुरान मजीद की इस रहनुमाई से पूरा पूरा फ़ायदा उठाएँ। सुभान अल्लाह।